बच्चा लोग, हर संडे मॉर्निंग वही होता है, भोलू 12 बजे तक सोता है, पर तुम ये नहीं करना, मम्मी डांटेगी वरना। हो रोड के ऊपर बुलबुले सुपर। बुलबुलो चलो यू टर्न मारो, यू टर्न, कम ऑन, चलिए। छोड़ूंगा नहीं। बच्चा लोग, डिटेक्टिव का नजर था पैना, पर बीच में टपक गई मैना। आइस आने की भोलू की सहेली, धरम पम ला मैना में मैना जंगल में घूमिंग, कर लो थोड़ा सा जूमिंग। सपनों में गिर गई धूल, गिर गए भोलू के फूल। बुलबुला बुलबुले सुपर, हवाई झूले के ऊपर। अगर मैं और मैना करेंगे साथ में फ्लाई, तो दोस्ती का समोसा हो जाएगा फ्राई। सो लेट्स ट्राई। ऊपर से नीचे तो तुम्हें भोलू गिराएगा, नो फिकर नो फियर। भोलू शौकीन है पोहे का, तवा पड़ेगा लोहे का। आइस नो फिकर नो फियर, फिर भोलू का छाता इज हियर। बच्चा लोग, भोलू को न शर्माई न लाज, इसलिए बच्चों मैना हो गई नाराज। हाँ आलू मोटे भालू ने हमें बंद कर दिया। मैना रुको तो सही, चली गई। अरे वाह, उड़न खटोला नहीं। देवी और सज्जनों, भोलू का एरोप्लेन उड़ने के लिए तैयार है। प्लीज कुर्सी की पेटी बांध लीजिए। हमारा झूला, चलो निकलो निकलो। ओके बाय बाय। सब्जी काटने को जेल का सटर, बुलबुला लाया इलेक्ट्रिक कटर। कहाँ गई मिस मैना? हाँ दिख गई। मैना मैं अभी आया। कम मैना, वेलकम। आलू है सस्ता, टमाटर है ताजा, इलेक्ट्रॉनिक कटर ने खोल दिया दरवाजा। आइस मैना, मेरी दोस्त बनोगी ना? वो देखो आलू मोटा भालू, चलो। भोलू मांगे मजा, पर मिल गई उसको सजा। आलू मोटा भालू, बाय बाय। बुलबुले सुपर, सबसे ऊपर। मैंने डरना मत, मैं बस यूं गया और यूं आया। झूला मुझे दे दो बुलबुलो। भाग जा। आइस चलो निकलो यहाँ से, ये चलो बच्चा लो। घूम गया टिप्स, आ गया बप। भाग जा भोलू, वरना हो जाएगा फंसा। सुनो बुलबुले, जाओ उसे रोको। लेकिन मैं कैसे रोकूं? ऐसे। बुलबुला बुलबुला बॉम्ब स्क्वाड रिपोर्टिंग सर। अब बॉम्ब को फ्यूज और डिफ्यूज करके रहूंगा। हमला! ये क्या नीली तार लाल तार, कौन गलत कौन सही, किसे खींचूं किसे नहीं। खींची गलत तार तो बन जाएगा चार, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बोल। सब्जी कर डाला शॉर्ट सर्किट, मिसाइल आउट ऑफ कंट्रोल। बचने वाला ये भोलू जंगल में तेरा टिक टक टिक टक। अरे ये तो मिलिट्री का संदूक है, इसमें जरूर तोप और बंदूक होगा। जा सिम अरे ये क्या हुआ? सिर्फ ये तस्वीरें सिर्फ वही बन जाए। देख के ये मैजिक भोलू प्लान बनाए। क्या है ये सब? पता नहीं। आलू राम पापड़ है क्या? हाँ, मतलब इस चिप से मैं सोफे को उड़न खटोला बना सकता हूँ। एरोप्लेन कहाँ गया? एरोप्लेन यहाँ है भालू, बुलबुले सुपर सबसे ऊपर। सब्जी भोलू रोड के ऊपर भागे बन के मकड़ी। बुलबुलो छोड़ूंगा नहीं, आ रहा हूँ। बुलो इसको भी सब। फिर लंबी चप मार के सिर्फ को दिया निकाल।
अब होगा बुलबुलों का बुरा हाल। सिखाता हूँ। चलो कर डाला फ्लक्स, बरसा डाला पानी, हो गया गड़बड़ घोटाला, भोलू की खत्म कहानी। ये कैसा हुआ कमाल? आइस। अरे भोलू कुछ कर। बचाओ। मैना भरे उड़ान, भोलू की हालत ऐसी जैसे पिचका हुआ पान। बच्चा लोग हंसते रहो, खिलखिलाते रहो, गुनगुनाते रहो। और ये रिमोट कहाँ गया? वो रहा। हाँ? ला ला पेट फुलाकर सोऊंगा। हाँ? बुलबुल सुपर सबसे ऊपर, बुलबुल सुपर सबसे ऊपर। बुलबुलों, ये और इनका झूला। लेट गया सोफे पे, फिर नीचे गिरा थोड़ा, रिमोट पैर से फिसला, बिगड़ गया प्रोग्राम। दिस इज नॉट नाइस। आइस रिमोट निकल बाहर। लगता है इससे चीजें वापस कैसे आएंगी सीखना पड़ेगा। ओ ये रही छड़ी, इसे ऐसे घुमाया और सीख भोलू सीख। मैजिक का ये फंडा, रिमोट आ गया आउट, हिलाते ही डंडा। फिकर नो फियर when bouquet is here. हाँ मैना, यहाँ देखो ना। देखते ही मैना फैल गए नैना। मैना को दिखाऊंगा मैजिक की पावर। मैजिक छड़ी हिला के दूंगा उसको फ्लावर। सप्पू ने खोली बोट तो लगी जोर की चोट। ले चलो ले चलो ले चलो ले। ये लो झूला। अरे मोटा भालू भागो। रुको, बुलबुलो। उठा के चप्पू फेंका टोपी के अंदर। ये रहा जादू। छड़ी घुमाती फूट गया सर। कूदो कूदो कूदो। सब्जी मैजिक हेड के अंदर पहुंचे नीले बंदर। अरे वाह जादू। बच्चा लोग हंसते ही गाते ही आते ही जाते ही, अंदर जाते ही बाहर आते ही, बाहर आते ही जाते ही क्या होते ही। चलो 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 चलो, खींचो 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 खींचो। ये बाजरा क्या है? नो फिकर नो फियर, द जादूगर भोलू इज हियर। अब देखो मेरा जादू। बच्चा लोग भोलू की इस किस्मत पे हम भी बच्चों हंसते ही। बुलबुला बार टपका।